आज बात कर रहे हैं खांसी के रिलेटेड। खांसी जिसको लोग अलग अलग तरीके से बोलते हैं कि खांसी है, ये नजला है, या दमा है, या जुकाम। उसमें बड़े हों, बूढ़े हों या बच्चे हों, किसी को भी अगर इस तरीके की प्रॉब्लम है तो आप अमस्था, ये देखिए, आप अमस्था जूनियर का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही मुफीद है, फायदेमंद है। जैसा कि मौसम तब्दील होने की वजह से ये प्रॉब्लम बहुत ज्यादा चल रही है, उसमें आप इसका इस्तेमाल करेंगे, आपको बहुत ज्यादा राहत मिलेगी और आपको बहुत ही फायदा मिलेगा। इसके बारे में आप पूरी इंफॉर्मेशन अगर जानना चाहते हैं तो आप हमारी लॉन्ग वीडियो जाकर देखें।